ये बताइए आप कहाँ से हैं? जी सर, मैं रामपुर से हूँ। रामपुर कौन सी जगह से हैं? रासू गेट नाम का अच्छा, ये कौन है आपके? भनोई। और ये दोनों ये भी भनोई थी। दोनों बहनों, ये तीनों बहनों भी पकड़ के लिया है? जी, जी। तो तुम तो खुशनसीब इंसान हो। हैं? सही बात। ये चला फिरा कब से नहीं आ रहा तुम पे? 1 महीना हो गया सर। 1 महीना हुआ। जी। तो ये कितना खर्चा कर दिया होगा इसमें? अभी कोई खर्चा नहीं करा सर, इसमें मैं गरीब अच्छा, आदमी तो मतलब फ्री घर में नहीं पड़ा था बस। फ्री में काम चल रहा है? बस ऐसे ही चल रहा था। तो मतलब 1 महीने से बिना खर्चे के। और ये कमर में दर्द कब से रहता है ये? हमारा पहले से रहता था मगर अब ज्यादा हो गया। अब ज्यादा है? 1 महीने से। अभी पैर वेट नहीं ले रहा है? जी जी, उंगली भी नहीं चल रही मेरी ये। अच्छा, जाते में। ये हाथों की पैरों की उंगलियां चलनी बंद हो गई है? नहीं, पैरों के चले, यहाँ तो सही। अच्छा, हाथों के सही है, पैरों के नहीं चल रही। ये उंगलियां चलना बंद हो गई तुम्हारी, है ना? ये 1 महीने में सारा खेल बेखेरा होगा जी तुम्हारा। जी। 1 महीने तो किसी की दवा भी नहीं खा रहे, दर्द वगैरह, पेन किलर वगैरह? दवा खा ही देता हूँ। दवा खा रही है? जी, जी। तो दवा कोई फायदा नहीं कर रही? नहीं, बस दर्द रुक जाता है और वैसे रहता सर। तो तुम्हें ये डर लग रहा होगा कि कहीं ऐसा ना हो मेरे पैर पैरालाइज हो जाए, ये उंगलियां काम नहीं कर हाँ रही? जी सर, तो वो तो दिमाग में तो ये डर रहता है ना। जी जी। चलो, तो ये तुम्हारा देखते हैं पहले, इसीलिए तुम्हें ये 3 दिन पकड़ के लेके आए। क्या बात है तुम्हें? ये बहुत परेशानी में था। 3 जने पकड़ के लेके आए हैं? जी, जी। और फिर अकेले भाग के आ जा करोगे बाद में, फिर ना पूछोगे बहनों की आपकी तरह। वीडियो देखी तो हमने कहा सर जब वे ठीक हो जाएंगे ना, फिर ना पूछेंगे हमारे 3 दिन बहनों वो का। इसमें तो जिंदगी भर सर। चलो, तो बहुत बड़ी बात है। इनके भाई नहीं आए साथ में सके, हम आए, भाई नहीं आए इनके साथ, उल्टेलेटर हम को आए। अक्सर होता है। भाई ने- दुख के वो सुख के सब साथी, दुख का न भाई ने ये भाई का ये कहना हम है, भाई ये तुम्हारे ये भाई का ये कहना है, बहुत परेशान होता है। हैं? बाप का भी कहना है, भाई का भी ये कहना वो है, भाई है। बहाना करते हैं। जी, अभी उनको बाहर से फोन किया हमने। वो मत, मैं ठीक सही करूँगा। बात है, खुल के बता रही है। बहुत परेशान कोई बात नहीं, बहुत। कोई दिक्कत थोड़ी है। पूरे बाप- छोटे छोटे बच्चे डॉक्टर साहब। अरे तुम घबराने की जरूरत है, तुम इन जैसे हो जाओगे अपने बहनों जैसे। तुम्हारे संग 3 बहनें खड़ी, तुम तो खुशनसीब हो। तुमसे खुशनसीब कौन होगा? 3 तुम्हारे 3 खम्भे खड़े हुए हैं बराबर में। हम चलो, हम तुम्हें लेके हैं? चलना, क्या परेशानी है? तुम्हारे बहनें हो, दामाद हो, एक भी चीज है तुम्हारे साथ 3 बहनों होंगे। तुम खुशनसीब हो। हैं? मैं ठीक करूंगा आपको, ठीक है? आप वजन उठाना, दौड़ना, भागना, कूदना, जो मर्जी चाहे कुछ भी करना। और मैं यहाँ वीडियो के माध्यम से कह रहा हूँ, 3 महीने हो जाए, 6 महीने हो जाए तुम्हें, और 1 आध महीना और भी ऊपर हो जाए, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट दूंगा। बाद में तुम्हें 1 पैसा नहीं लूंगा। अगर तुम ये कह देना मेरे में ऐसी होगा, मेरे दर्द यहाँ आगा, वहाँ आगा, फिर आ जाना, उम्मीद है भगवान फिर आ जाना मेरे पास। क्यों जी? फिर आ जाना मेरे पास, ठीक है? मगर ट्रीटमेंट मेरे कहने से लोगे, और अगर अपनी मर्जी से तुमने ट्रीटमेंट रोक दिया, फिर मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं रहेगी। पहली बात सुन लो। हाँ, क्योंकि इसमें 6 का स्पेस रहेगा मुझे तुम्हारे। किसी ने भेजा नहीं, मैं आपकी वीडियो देखा। हाँ, L45 में तुम्हारे 6 mm का स्पेस रहेगा। हाँ, और अगर उसे तुमने ठीक नहीं कराया तो तुम जिंदगी भर बीमार रहने हो फिर। इसीलिए मैं थोड़ी वीडियो दिखा दी।